नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं एंशिएंट आयुर्वेदा और मैं हूं आपके साथ ऋतिक शर्मा। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बैद्यनाथ कास अमृत सिरप के बारे में। दोस्तों, इस सिरप को उन लोगों के लिए बनाया गया है जिन भी लोगों को मौसम बदलते ही सर्दी जुकाम की समस्या होने लगती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस प्रोडक्ट की क्या प्राइसिंग है, इस प्रोडक्ट को आप कहां से बाय कर सकते हैं, इस प्रोडक्ट में कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स को यूज़ किया गया है, इस प्रोडक्ट के क्या क्या बेनिफिट्स हैं, इस प्रोडक्ट को आपको कब और कितनी मात्रा में सेवन करना है और किन लोगों को इसका सेवन नहीं करना है। तो जानेंगे इस वीडियो में सब कुछ। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आयुर्वेद से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेटिव नॉलेज होती है वो आप सभी को इस चैनल पर वीडियो के माध्यम से मिलती रहती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर बात करें बैद्यनाथ कास अमृत सिरप की प्राइसिंग के बारे में, तो ये 100 ml का सिरप आपको 90 रुपए में मिलता है। और दोस्तों, ये इस सिरप की वर्तमान प्राइसिंग है। समय समय पर इस प्रोडक्ट की प्राइसिंग चेंज होती रहती है। तो अगर आप इस प्रोडक्ट को ऑनलाइन बाय करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। आप वहां पर जाकर इस प्रोडक्ट को चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए बात करते हैं इस प्रोडक्ट में कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स को यूज़ किया गया है। इसमें यूज़ किया गया है सोमलता, कंतकारी, वसा, तुलसी, लिसोरा, मुलेठी, पुदीना सत्व, नवसागर और गोजीवा। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को इस प्रोडक्ट में यूज़ किया गया है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस प्रोडक्ट से आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। दोस्तों, ये आपके गले की खराश को दूर करता है। ये आपके जुखाम की समस्या को कम करने में भी बहुत सहायता प्रदान करता है। जिन भी लोगों को बार बार खांसी की समस्या होती रहती है तो ये कास अमृत सिरप आपकी खांसी की समस्या को भी कम करता है। ये आपके फेफड़ों में होने वाले संक्रमण को भी दूर करता है। ये आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को मजबूत बनाता है। श्वास से संबंधित सभी प्रकार के रोगों में ये बहुत ही सहायता प्रदान करता है। फेफड़ों में जमा कफ को पतला करके बाहर निकलने में ये सहायता प्रदान करता है। सोते समय होने वाली खांसी को भी ये कम करता है। और दोस्तों, जिन भी लोगों को अस्थमा की समस्या है तो अस्थमा के रोगियों के लिए भी ये विशेष लाभकारी है। मौसम बदलते ही या मौसम में परिवर्तन आते ही जिन भी लोगों को सर्दी, जुखाम, खांसी आदि की समस्या हो जाती है तो मौसम में परिवर्तन की वजह से होने वाले सर्दी, जुखाम, खांसी को भी ये कम करता है। दोस्तों, ये आपके पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाता है। साथ ही साथ ये आपके इम्यून सिस्टम को भी मजबूती प्रदान करता है। तो दोस्तों, ये तो थे इसके बेनिफिट्स। अब बात करते हैं कि इस प्रोडक्ट को आपको कब और कितनी मात्रा में सेवन करना है। दोस्तों, कास अमृत सिरप के आपको 2 स्पून सुबह और शाम सेवन करने हैं खाना खाने के बाद, वो भी गुनगुने पानी के साथ। और दोस्तों, चलिए बात करते हैं कि किन लोगों को इसका सेवन नहीं करना है। तो जो भी महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वो इसका सेवन करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। और जिन भी लोगों को कोई गंभीर बीमारी है या उनका कोई ट्रीटमेंट चल रहा है तो वो लोग भी इसे सेवन करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। तो दोस्तों, यही था आज की इस वीडियो में। आशा करते हैं कि इस वीडियो से आपकी सहायता हो पाई होगी। मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपना बहुत ध्यान रखें एंड टेक केयर।